अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हम एसी लाए थे, जिप्सन का एसी है। इसमें कूलिंग का प्रॉब्लम आ रहा था और साथ में आवाज़ भी आ रहा था, कहीं पर फ़ैन लग रहा था नीचे। तो अभी इसका ऑटोमेटिक भी हमने चेक किया, उसका भी डिफ़ॉल्ट है, ठीक है ना, वो भी ऑटोमेटिक भी नहीं हो रहा। इसमें आप देखोगे किस तरीके से सोयल है, किस तरीके से इसमें मिट्टी भरी हुई है पूरा। तो इसे हम सर्विस भी करेंगे और साथ में ऑटोमेटिक को भी चेंज करेंगे। देखो, ऑटोमेटिक का वीडियो ऑलरेडी हम बना चुके हैं, आपको लास्ट में कार्ड मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप देख सकते हो किस तरीके से अपना ऑटोमेटिक को आप चेंज कर सकते हो, किस तरीके से आप उसका तब्दील कर सकते हो, दूसरा लगा सकते हो, ठीक है ना। उसका लिंक या फिर आई बटन के ऊपर मैं दे दूंगा, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में भी आपको पूरा लिंक मिल जाएगा वीडियोस का। आपने हमारे चैनल को विज़िट करना है, तमाम जो भी एसी ख़राब जिस तरीके से भी हुआ पूरी हम वीडियो बना चुके हैं, ठीक है ना। तो ऑटोमेटिक का आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में लिंक, ठीक है। और आप किस तरीके से चेंज कर सकते हो। दूसरा, इसमें क्या प्रॉब्लम था कि बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा था। कूलिंग का जो प्रॉब्लम होता है ना, वो बहुत ज़्यादा जब सोयल मिट्टी होती है एसी के ऊपर, एसी के वेपोरेटर को भी ऊपर रहता है, और दूसरा कलेंसर के ऊपर भी बहुत ज़्यादा मिट्टी रहती है, तो फिर थोड़ा बहुत ठंडा कम करने लगता है। अभी क्या है कि आवाज़ का प्रॉब्लम क्या था, क्यों आवाज़ आ रही थी, वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। आपके एसी के साथ भी इस तरीके का डिफ़ॉल्ट हो सकता है। देखो, जो फ़ैन होता है ना, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है। जब उसके ऊपर बहुत ज़्यादा मिट्टी आती है, भरी रहती है मिट्टी, उसके तो मिट्टी की वजह से फिर मोटर का बैलेंस आउट हो जाता है, तो फिर हिलने लगती है मोटर। और जब हिलती है तो फिर क्या होता है कि राइट लेफ़्ट कहीं पर भी फ़ैन लगने लगता है। तो अभी हमने अच्छे तरीके से इनको वॉश किया है, फ़ैन को भी वॉश किया है और साथ में ब्लोअर को भी। अब बिल्कुल ये सही हो गया, कोई आवाज़ नहीं आ रहा और ना ही मोटर हिल रही है, ठीक है ना। इस तरह का प्रॉब्लम आपके एसी में भी हो सकता है, ठीक है दोस्तों। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।